Good afternoon, everyone. We'll just start the program as soon as our guest joins in. He will be doing so in another 1 or 2 minutes. Aditya sir, has he joined? I was not able to locate his name. Aditya sir, are you there? Mithali ma'am, I have noted your question. Just give me 2 minutes, please. Okay, sir.
मिताली मैम मेरी विक्रांत सर से बात हो गई है, जस्ट गिव अस 60 सेकंड्स, ही विल बी विद यू। ओके सर, या मिताली मैम विक्रांत सर इज हियर। हाय विक्रांत, रिक्वेस्टिंग यू टू स्विच ऑन योर कैमरा। या इट्स ऑन, आई डोंट नो, इट्स ओके नाउ। नो, इट्स इनवर्टेड, आई डोंट नो द शेयर। या इज दिस द वन दैट यू वांट? Yeah, that's the angle. Okay, cool. Thanks. Hello everyone. I welcome you all to our webinar series. Today, it is our pleasure to have Mr. Vikrant Gupta, Managing Editor, Aajtak Sports, of India Today Group, for a session on sports journalism. It's titled Sports Journalism, Insight, Craft and Future Prospects. Sure, you all have seen him on television and know him well. It's actually very difficult to introduce well-known personalities, so I'll keep it brief. So Vikrant has been in the media for over 24 years and has started, he started his career with the Indian Express newspaper and has been in Aajtak for 19 years now. And during which he has covered 5 World Cups, which is a no mean achievement. His show on Sportstak is very popular. He has hosted several legends like Sunil Gavaskar, Kapil Dev, Sachin Tendulkar, Saurav Ganguly, Mohammad Azharuddin, Harbhajan Singh, etc. So I have watched his show, and if you have, you would know how much versatile he is. His in-depth knowledge on the game, his analysis of the matches, his rapport with the cricket stars, especially Saurav Ganguly, all that makes this show so very interesting. And I'm sure there will be a lot to take home today from this session for all of us. We look forward to his session, and I'm sure he will love sharing his insights, his experiences, and some dressing room gossips too. So over to you, Vikrant.
Thank you, Mitali ji. Thank you very much. I just wanted to know how many students are there right now online. I'll tell you. There are about 37 students at the moment here, and in total, okay. 5 have registered. Some were giving their exams, so I'm hoping that at least going by Murphy law, we'll have at least 80 to 85 in about, I think, 5 to 10 minutes. But at least 37 with us. I would request ki, rather than just me talking, agar hum isko aisa bhi rakh sakte hai, people can interact. So if the students want to talk to me, yeah, you know, to have a dialogue or any questions. Sure, we'll do that. Yeah. So I think that'd be better. Because as a... Yeah, it's more interactive. But my submission to you, Vikranji, would be if you could just orient them as to what is it that they need to be ready with if they're looking forward to a career in sports journalism. And then maybe it will trigger their question system also. And then, yes, of course, we can have that interactive. No, of course. Essentially, see, anything that is related with journalism is, you need to have your basics much the same way. If you are doing mass communication or studying journalism, so obviously, you know the importance of mass communication, communication skills. You would also know the importance of news sense. So sports is no different. It's just that it's a specialized zone. And being a specialized zone, so you would expect the journalist, the sports journalist, to know the nuances of sports. And nuances of sports doesn't necessarily mean ki aapko ye pata ho ki drive kaise marna hai, in swing kaise karani hai, ya hockey goal kaise karke aana hai. But you need to know the history of Indian sports. You need to know, especially in India, if you are a sports journalist, you would need to know about cricket also. But Hindustan mein cricket ka, what is the history? What is the culture? Now, World Cups kitne India ne jeete hain? Who've been the legends in terms of players and our legacy in hockey? So these are the things you need to know. Ek cheez hoti hai ki, and I do know, and I'm not, please do not take it as any statement on the newer generation. But the fact is ki, shayad hum logon mein aur jo abhi bachche pad rahe hain, fark ye hai. Maybe you guys do not know the importance of reading newspapers in the morning. Not that when I became a journalist, maine tab se start nahi kiya tha. I was, I think, 7-8 saal ki umar se hi I've been reading newspapers. And it was a habit. And then, of course, I became a journalist. So, abhi bhi 4-5 akhbar roz din mein padhni hai, subah subah. And I have seen, I've seen this in my own house. Mere bachche bhi, they don't know ki newspapers padhna hota hai. And I interact with a lot of budding journalists, the media institutes. Maybe I ask them, ki kitne bachche aise hain jo 4 akhbare roz padhte hain? To koi haath nahi khada hota. So, I'll then ask them, 3 kitne padhte hain? Koi ek aadha haath khada ho jata hai. 2 kitne padhte hain? 1 kitne padhte hain? And most of them say ki ji hamare paas time hi nahi hota akhbar padhne ka subah subah. I think this is where you will regret one day. You have to read newspapers. Aap 5 nahi pad sakte, 4 nahi pad sakte, 1 padho, 2 padho. Because if you don't read newspapers in the morning, aapka wo habit kaise banega? I know social media and your phone, the smartphones have everything. They've got apps and everything. But jo akhbar mein padhne ka aapko maza aayega, there is no substitute to that. Just imagine, aap mein se kuch print journalists banenge. You write a story with your byline. And nobody reads it. Aapko kaisa lagega? When I started off Indian Express mein, I still remember, agar meri byline hoti thi, kyunki in sports, we don't just write stories, we edit them and we also make the pages. We used to, matlab. So, raat ko page banta tha meri byline wale din. I would wait for the paper to get published, or raat ko jo printing hoti thi, and I would carry a copy of the newspaper back. Mujhe itna wo hota tha, aur tab bhi subah utke jab akhbar aata tha ghar mein, I would still read my byline. So, I think that is something that all of you need to understand. Ki akhbare padhna bahut zaruri hai. Secondly, when I started off as a journalism student,
यू जस्ट हैड न्यूज़पेपर्स, सिर्फ और सिर्फ अखबारें थी, तो बाद में न्यूज टेलीविजन आया. अब देखिए देर आर डिजिटल प्लेटफॉर्म्स एंड आई थिंक द फ्यूचर इज डिजिटल प्लेटफॉर्म्स. आप देखोगे मैगजीन्स ऑलरेडी जो है वो बहुत ज्यादा नहीं रही हैं बिकॉज इट इज नॉट कॉस्ट वायबल. अखबारें हैं बट अगेन हाउ मेनी ऑफ यू रीड न्यूज़पेपर्स, घर में आता है, माँ बाप पढ़ते हैं, दैट्स इट. देन सोशल मीडिया एंड नाउ द डिजिटल प्लेटफॉर्म्स. आप लोग अपने आप को उसके लिए भी तैयार करो बिकॉज आई नो आने वाले टाइम में न्यूज टेलीविजन भी थोड़ा छोटा ही होगा. आई मीन देयर वाज दीज मेनी चैनल्स, अब इतने रह गए हैं, अब इतने ही रह जाएंगे बिकॉज अगेन दैट इज ऑल्सो नॉट कॉस्ट वायबल. एंड बिकॉज ऑफ द 4G एंड मे बी 5G कमिंग इन, आपका बूम आएगा डिजिटल पे. सो डिजिटल के लिए भी यू शुड प्रिपेयर योरसेल्फ. एंड डिजिटल पे अनलाइक न्यूज टेलीविजन ऐसा नहीं है कि जी आपकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी हो, आप बड़े सुंदर दिखते हो, ऐसा नहीं है. आई थिंक इफ दिस वॉज द क्राइटेरिया, मैं कभी एंकर नहीं बनता. योर कॉन्टेंट, योर नॉलेज, वो बड़ा मैटर करती है. और हम सब लोग भी वेट फॉर द राइट अपॉर्चुनिटी, राइट प्लेटफॉर्म की, यार मुझे मिल जाए, काश. मिलता नहीं है. बट दीज डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, यूट्यूब चैनल्स एंड ऑल दीज थिंग्स, ये तो आपको घर बैठे बैठे अपॉर्चुनिटी देते हैं. मेरा बेटा है छोटा, इज नॉट इवन 14, उसने 2-3 साल पहले वैसे एक यूट्यूब चैनल खोल लिया था. नॉट दैट आई वॉन्ट हिम टू डू दैट, बट वो मैचों में छोटे मोटे कर देता है. उसके भी 1.5 लाख सब्सक्राइबर्स हैं. ऑब्वियसली वो इसलिए हैं बिकॉज ही इज माई सन, तो लोगों को पता चल जाता है. आई ऑल्सो नो दैट. बट मैंने सोचा यार ये जर्नलिस्ट बने ना बने, लाइफ में कॉन्फिडेंस तो आएगा इसको. ही विल एटलीस्ट इम्प्रूव. मैं उसके 3 साल पुराने वीडियोज देखता हूँ, 2 साल पुराने वीडियोज और आज देखता हूँ, तो एटलीस्ट देर इज अ चेंज इन हिज पर्सनैलिटी. ही मे और मे नॉट बिकम अ जर्नलिस्ट बट एटलीस्ट ही विल बी अ गुड कम्युनिकेटर. उसकी पर्सनैलिटी निकल के आएगी. सो आई थिंक दिस इज समथिंग ऑल ऑफ यू नीड टू अंडरस्टैंड कि डिजिटल प्लेटफॉर्म्स will also be a very good employment opportunity for you guys. तो उसमें क्या है, अगर आप ध्यान से देखो, your knowledge matters a lot. Knowledge क्या है, आपका domain area. आप एक domain पकड़ते हो ना, जैसे अभी आज today we are talking about sports journalism. मैं इसलिए आया हूँ because मैं sports journalist हूँ. मैं आपको films या Bollywood या crime या political उस पर I can't have a discourse. But ever since I've been a journalist, मैं follow तो करता हूँ. I do follow कि Bollywood में क्या चल रहा है, I do follow gossip क्या चल रहा है, किसका किससे breakup हो गया. I do follow अब थोड़ा बहुत business में भी, because मुझे वैसे इतना नहीं पता economy, but because everything is linked to your own life. You know, all of us are aspirational. यार मेरी salary बढ़ेगी, यार मेरे वहाँ पे क्या हो रहा है. So आप ये देखते हो यार ये stock market कहाँ जा रही है, ये Indian rupee की value क्या हो गई, petrol क्या हो गया. I don't understand, but I do follow this. पॉलिटिकली भी आपको पता होना चाहिए कि यार क्या हो रहा है, आज किसान का आंदोलन है, व्हाट आर द इश्यूज एंड सो ऑन. पहले जमाने में कहते थे यू गॉट टू बी अ जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, मास्टर ऑफ नन. मतलब आपको थोड़ा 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 सब कुछ पता होना चाहिए, भले ही आपकी मास्टरी किसी में ना हो. बट थिंग्स हैव चेंज्ड एंड आई डू फील दैट यू गॉट टू बी अ जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, मास्टर ऑफ टू. हर चीज पता होनी चाहिए थोड़ी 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 थोड़ी, बट दो में मास्टरी रखो. आई डोंट नो जो अभी 35 स्टूडेंट्स हमारे साथ हैं उनमें से कितने ऐसे होंगे जो स्पोर्ट्स जर्नलिज्म में इंटरेस्टेड होंगे. मे बी 3, 4, 5, 6, 7, आई डोंट नो. व्हाट इफ आप यू वांट टू बिकम अ स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट और आपको मौका ही ना मिले, तो आप घर तो बैठे नहीं रहोगे. सो यू नीड टू ऑल्सो हैव अ बैकअप प्लान. इसीलिए जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, मास्टर ऑफ टू. आप अपना एक लेके चलो कि ये मेरा वो है, बट इसके साथ साथ एक और में भी मास्टरी रखूंगा या रखूंगी, सो दैट इफ देयर इज एनी अदर अपॉर्चुनिटी आई एम रेडी फॉर इट. तो दीज आर द थिंग्स यू गॉट टू बी वेरी वेरी केयरफुल अबाउट. बाकी देखिए स्पोर्ट्स जर्नलिज्म इंडिया में इसेंशियली इज क्रिकेट जर्नलिज्म. एंड हालांकि ये सही बात नहीं है, गलत है, और मेरे जैसे लोग भी वी आर पार्टली रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट. बिकॉज जैसे हम, मैं टीवी में ही, अब मुझे 18-19 साल हो गए आज तक में, तो आप देखते हो यार क्रिकेट के इतने सारे शोज करते हैं जी, बाकी तो करते नहीं. ये फैक्ट है कि लोग बाकी देखते भी नहीं, वो भी आई विल एक्सप्लेन इट टू यू. अब जैसे कल से ओलंपिक स्टार्ट हो रही हैं, तो
इतना सा करेंगे हम, क्रिकेट हम इतनी करते हैं, तो इसलिए पीपल लाइक मी आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. बट द हार्ड रियलिटी इज दोस्तों, नो बडी वॉचेस एनीथिंग अदर देन क्रिकेट. एंड क्रिकेट ऑल्सो इंडिया में जो देखी जाती है वो क्रिकेट नहीं देखी जाती, वो क्रिकेटर देखा जाता है. विराट कोहली खेल रहा है, धोनी खेल रहा है, तो लोग देखेंगे. अब ये श्रीलंका वाली सीरीज कोई नहीं देख रहा. आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू नो, देयर इज अ श्रीलंका इंडिया ओडीआई सीरीज गोइंग ऑन जिसमें इंडिया के मेन प्लेयर्स नहीं है, उसको कोई नहीं देख रहा था. क्रिकेट का इतना शौक होता तो वो भी देखते. सो इसेंशियली स्पोर्ट्स जर्नलिज्म इन इंडिया इज क्रिकेट जर्नलिज्म. हर चार साल बाद ओलंपिक्स आ जाते हैं तो हर जर्नलिस्ट के अंदर से वो एक वो होता है ना, मैं आई एम अ ट्रू जर्नलिस्ट वॉरियर, वो निकल आता है. हर कोई अपना अपना ज्ञान देना शुरू कर देता है और फिर उसके बाद चार साल बाद वी मीट अगेन वाली बात होती है. सो क्रिकेट जर्नलिज्म, यार क्रिकेट का आपको बहुत ज्यादा पता होना चाहिए. इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ जर्नलिस्ट इन इंडिया, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट इन इंडिया, यू शुड बी अट्यून्ड विद क्रिकेट में क्या क्या चल रहा है. क्रिकेट में क्या क्या चल रहा है, क्रिकेट का जैसे मैंने कहा हिस्ट्री क्या है. अब हिस्ट्री आपको कहां से पता चलेगी? कुछ तो ऐसे होते हैं जिनको शौक होगा उनको पता ही होगा. एंड हिस्ट्री डजंट मीन कि आपको कोई आके पूछेगा जी 1948 में जो इंडिया की टीम ऑस्ट्रेलिया गई थी उसका कप्तान कौन. पता हो तो बहुत अच्छी बात है, ना पता हो तो भी चल जाएगा. बट आपको बाय एंड लार्ज पिछले 30-40 साल का पता हो. अगर कोई बोले यार अंशुमन गायकवाड का इंटरव्यू करने जाना है तो यू शुड नो अंशुमन गायकवाड कौन है, यू शुड नो उनका क्या था. विराट कोहली, धोनी, तेंदुलकर के बारे में एवरीबडी नोज, देयर इज नो टू डाउट अबाउट दैट. बट यू शुड ऑल्सो नो कि इंडिया का जैसे डोमेस्टिक क्रिकेट स्ट्रक्चर क्या है, उसमें बॉम्बे की क्या कंट्रीब्यूशन है, कर्नाटका की क्या कंट्रीब्यूशन है. सो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए. ए, आप रोज अगर अखबार पढ़ोगे या फिर वेबसाइट्स पे देखोगे, यू विल नो कि क्या चल रहा है एंड यू विल हैव अ सेंस ऑफ थिंग्स. बट मेरा ये मानना है कि अगर आप इफ यू एक्चुअली वांट टू बी अ गुड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट तो आप यू शुड रीड बुक्स. आप वेबसाइट पे जैसे क्रिक इन्फो है या कोई ऐसी वेबसाइट है, उनमें पुराने वो कंटेंट होते हैं, वो जरूर देखिए. दूसरा, आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू आर स्टिल देयर, बिकॉज मैं अभी देख रहा हूँ काफी पीपल हैव लेफ्ट, काफी लोग छोड़ गए हैं. आई थिंक आपकी सबकी एजेस होंगी 19, 20, 21, 22 साल. एट दिस स्टेज आपकी आज क्लास थी और ये फ्री क्लास है, बट आपको अच्छा नहीं लगा. आपने कहा यार मैंने तो स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट बनना नहीं, यार ये कौन बनता है, आई हैव बेटर थिंग्स टू डू इन लाइफ, तो आप लोग छोड़ के जा रहे हैं. हो सकता है किसी एक दिन आप रिग्रेट करो, क्योंकि हो सकता है कि आप मुझे ना जानते हो बट मैं एक ऐसी बात कह जाऊं विच में एक्चुअली बेनिफिट ही. नॉलेज इसी को कहते हैं, नॉलेज के लिए यू गॉट टू बी रेडी. अब जैसे भावना कुमार ने भी छोड़ दिया है, तो आप अगर नॉलेज लेना नहीं चाहते हो तो देने वाला कभी देने के लिए भी तैयार नहीं होगा. क्योंकि मुझे भी नॉलेज देने के पैसे तो मिल नहीं रहे. मैं अगर अपना टाइम दे रहा हूं तो आप भी अपना टाइम जो है वो दीजिए, बिकॉज मैं आपके लिए कर रहा हूं. अगर आपको जर्नलिस्ट बनना है तो दिस इज, ये आपके ये एथिक्स हैं, ये कोर एथिक्स हैं ये. लाइक आई सेड कि आप न्यूज़पेपर्स पढ़ो या यू गेन नॉलेज, यू शुड ऑल्सो नो द इम्पोर्टेंस एंड वैल्यू ऑफ टाइम, अपना भी और सामने वाले का. मैं आई विल जस्ट गिव यू अ फ्यू एग्जांपल्स. जर्नलिज्म इंडिया में क्या होती है, न्यूज़पेपर्स, टेलीविजन और अब डिजिटल आ गए. अ न्यूज़पेपर हैज ग्रेटर स्कोप फॉर जर्नलिस्ट्स अदर देन क्रिकेट, बिकॉज उनके पास 2 या 3 पेजेस होते हैं, तो आप यू कैन कैरी बाकी खबरें. अनफॉर्चुनेटली न्यूज टेलीविजन में वो जो हम कहते थे, हम हॉकी का भी एक रखते थे, फुटबॉल का भी रखते थे, टेनिस का भी रखते थे, वो दैट हनीमून इज ओवर, बिकॉज टाइम स्पेसिफिक होता है टीवी में, एक एक मिनट कीमती होता है. सो 1 मिनट भी वी डोंट वॉन्ट टू वेस्ट ऑन एनीथिंग अदर देन क्रिकेट, अनफॉर्चुनेटली. डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में भी आप देखेंगे, हमारा एक स्पोर्ट्स तक यूट्यूब चैनल है विच इज द नंबर 1 चैनल इन द वर्ल्ड ऑन यूट्यूब. हमारे से जो बड़े हैं वो सिर्फ वो हैं जो राइट्स होल्डर्स हैं, आईसीसी, ला लीगा, एफसी बार्सिलोना, एनबीए, एनएफएल, इस तरह के. बट न्यूज पोर्टल दुनिया में स्पोर्ट्स का इतना बड़ा कोई नहीं है. उसमें भी यही होता है, हम क्रिकेट का एनी शिट दैट वी गिव
लोग उसको देखते हैं, आप बाकी अच्छी चीज भी दे दो, ओलंपिक्स की दे दो, इसकी दे दो, उसकी दे दो, कम परसेंटेज लोग उसको देखते हैं। और मैं जाता हूँ कई जगह पे, लोग मुझे कहते हैं कि यार आप लोग बड़ी नाइंसाफी करते हो, क्रिकेट के अलावा कुछ चलाते नहीं हो। और मैंने खुद अभी आपको कहा कि मैं भी जिम्मेदार हूँ, बट द फैक्ट इज कि लोग देखते नहीं है। मैं आई जस्ट गिव यू एन एग्जांपल, आपको पता ही होगा न्यूज चैनल्स पे टीआरपी आती है, न्यूज चैनल्स पे टीआरपी आती है, विच इज अब तो खैर पिछले 10 महीने से नहीं आ रही है, वो देयर सम झगड़ा दैट यू नो। तो रेटिंग कैसे आती है, हर स्लॉट 24 घंटे में एक एक मिनट की रेटिंग होती है हर चैनल। तो जैसे ये होता है ये आज तक एबीपी ऑल द चैनल्स, सुबह 6:30 से 7:30 इसका ये था, 7 से ऐसे था, और एक एक मिनट मेजरमेंट्स होती है। अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड मेडल जीता था इन 2008 बीजिंग ओलंपिक्स, और बिकॉज ओलंपिक्स कल से स्टार्ट हो रहे हैं, तो मैं आई जस्ट गिव यू एन आइडिया, इवन दो इंडिया की हॉकी का बड़ी अच्छी लेगेसी थी इवन बिफोर इंडिपेंडेंस, वी यूज्ड टू विन गोल्ड मेडल्स, फिर चलो वो मेडल्स हो गए। 1980 मॉस्को ओलंपिक्स हुए थे जिसमें यूएस ब्लॉक ने उसको बॉयकॉट कर दिया था, बिकॉज वो तब यूएसएसआर और यूएसए की कोल्ड वॉर थी। मॉस्को ओलंपिक्स में इंडिया की हॉकी टीम ने गोल्ड मेडल जीता, उसके बाद से इंडिया ने हॉकी में कभी मेडल भी नहीं जीता। बट मेरी जनरेशन ने 1980 के बाद जो 1984 लॉस एंजलिस ओलंपिक्स आई उसमें इंडिया एक भी मेडल नहीं जीता ओवरऑल। 88 सियोल में इंडिया एक भी मेडल नहीं जीता ओवरऑल। 92 बार्सिलोना इंडिया एक भी मेडल नहीं जीता ओवरऑल। 1996 अटलांटा में लियांडर पेस ने ब्रॉन्ज जीता। आफ्टर 1980 आफ्टर 16 ईयर्स इंडिया सॉ वन ओलंपिक मेडल। मेरी जनरेशन ने 16 साल बाद एक मेडल के बारे में सुना था। सो एक मेडल बहुत होता था हिंदुस्तान के लिए। 2000 में कर्णम मलेश्वरी ने वेट लिफ्टिंग में सिडनी ओलंपिक्स में एक ब्रॉन्ज जीता और हम एक मेडल से इतने खुश होते थे। 2004 राज्यवर्धन राठौर ने सिल्वर मेडल जीता एथेंस, हमने कहा यार ब्रॉन्ज का सिल्वर हो गया वाह। बट हमारा टर्न अराउंड हुआ 2008 बीजिंग ओलंपिक्स जिसमें इंडिया ने तीन मेडल जीते, तीन मेडल। सुशील विजेंदर इन दोनों को ब्रॉन्ज मिला था और अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड मेडल जीता था जो इंडिया के हिस्ट्री में इकलौता वाहिद द ओनली वन गोल्ड मेडल था, किसी ने इससे पहले गोल्ड इंडिविजुअल जीता नहीं था। यू कैन इमेजिन कि इतना बड़ा मोमेंट वो इंडियन स्पोर्ट्स के लिए था कि ओलंपिक्स में एक इंडिविजुअल गोल्ड आया इंडिया। सुबह 10:30-11 बजे इंडिया जीता था, ये अभिनव जीता था, और आज तक पे और बाकी हर चैनल पे हमने वो सारा लाइव काट दिया था, मतलब उसका जो फाइनल राउंड था, फिर वो जो फ्लैग ऊपर जा रहा है और मेडल उसको पहनाया जा रहा है, वो 1.5-2 घंटे वी वर लाइव लाइव, जबकि हम क्रिकेट मैच लाइव नहीं दिखा सकते, हमने तब वो काट दिया था। वी वर वेरी एक्साइटेड, बड़ा जी हंगामा ये वो। नेक्स्ट वीक टीआरपी आई और आज तक नंबर वन थी। तो हमारी टीआरपी थी कोई मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, इन दैट बैंड सम 200 के करीब थे हम, और जो नियरेस्ट कॉम्पिटिशन था वो 120, 110, 100 ऐसे, तो हम वी वर ऑलमोस्ट डबल, बट नंबर कितना था 200। अब मैं आपको बताता हूं, इंडिया का कोई भी एक वनडे मैच होता था अगर उस जमाने में हल्की टीम के साथ, तो मैच जब खत्म होता था रात को और हम लोग शो करते थे तो उसकी टीआरपी में भी नंबर वन आज तक होता था, तो हम 300-350 आ जाता था हमारा वर्सेस 200 ऑफ गोल्ड मेडल इन ओलंपिक्स। बट अगर वो वनडे मैच कोई अच्छा मैच होता, अच्छी टीम के साथ इंडिया खेल रहा हो, तो वो 500-600 आता था। अगर किसी टूर्नामेंट का, नॉट आईसीसी बट कोई आम टूर्नामेंट का, या पाकिस्तान के अगेंस्ट या ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट कोई वनडे मैच होता था, तो रेटिंग 800-900 भी आ जाती। जिस दिन इंडिया वर्ल्ड T20 जीता था 2007, धोनी जब कप्तान बना ही रहता था और रात को जीता था, उस वक्त आज तक की रेटिंग आई थी 1990, 1990
वो उस वक्त की बताते हैं कि टेलीविजन हिस्ट्री में सबसे ज्यादा रेटिंग्स थी एवर। उसको फिर खैर जब नेक्स्ट ईयर वो 26/11 बॉम्बे अटैक्स हुए थे तो वो लाइव, आप देखा होगा 3 दिन वो लाइव एक्शन था ना, वो सारे लाइव कैमरास दिखाते थे, तो एक स्टेज पर वो 2100-2200 टच कर गया था 26/11 का लाइव ऑपरेशन रेटिंग्स में, तो हमारा क्रिकेट का रिकॉर्ड उसने तोड़ दिया। सो ऑन न्यूज चैनल्स तब तक रिकॉर्ड था क्रिकेट का जब इंडिया वर्ल्ड T20 जीता था 1990। उसका फिर रिकॉर्ड जो 26/11 का तोड़ा, अयोध्या की एक जजमेंट आई थी अलाहाबाद हाई कोर्ट पे, आई थिंक 2010 की बात है शायद, दोपहर को एक वकील ने बाहर आके अलाहाबाद हाई कोर्ट जजमेंट दी थी कि मंदिर पे, राम मंदिर पे, वो आई थिंक वो 2500-2600 कर गया था, लेकिन उसका रिकॉर्ड हमने तोड़ा 2011 वर्ल्ड कप फाइनल की रात 2 अप्रैल जब 11 बजे रात को इंडिया जीता है, और आज तक के स्टूडियो में मैं, कपिल देव, सौरव गांगुली, मदन लाल, मोहम्मद अजरुद्दीन थे, हमारी रेटिंग आई थी 3900 TRPs। जस्ट गिविंग यू एन एग्जांपल कि यार क्रिकेट वर्ल्ड कप तो चलो बहुत बड़ी थी, 3900 वर्सेस अभिनव बिंद्रा गोल्ड मेडल ओलंपिक्स 200, बट दैट इज द हार्श रियलिटी। सो माय ओनली पॉइंट इज कि यार आप लोग अगर इफ एनीबडी वांट्स टू बी अ स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, आप प्लीज क्रिकेट के बारे में जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए, बाकी स्पोर्ट्स के बारे में पढ़िए। बार बार मैं एक ही बात कहता हूँ, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स मास्टर ऑफ टू। बाकी हम लोग ऐसी जनरेशन में आप लोग जी रहे हो, बिकॉज मेरी टीम में भी यंगस्टर्स हैं तो आई कैन रिलेट विद यू, और न्यू कमर्स भी होते हैं सो आई कैन ऑल्सो रिलेट विद यू अगेन। लोग वरिड बहुत होते हैं बच्चे कि इकोनॉमी डाउन है, अनएम्प्लॉयमेंट है, क्या हमें नौकरी मिलेगी, और अगर आप तैयार हो, इफ यू आर गुड, आपको 100% नौकरी मिलेगी। लेट मी टेल यू विद सर्टेन डिग्री ऑफ सैडनेस, अभी हमने स्पोर्ट्स तक पे 2 महीने पहले एक एड निकाली थी कि वी वांटेड टू हायर 14-15 लोग रखे हम, 1400 यार किसी की आवाज आ रही है, 1400 एप्लीकेशन आई मुझे, 1400 एप्लीकेशन, उनमें से वी आर नॉट एबल टू गेट अच्छे 14-15 लोग। सो द पॉइंट इज कि आप में से जो ब्राइट होगा ना, वो अलग ही दिख जाएगा। और आई डोंट नो, आप इफ यू डूइंग अ 1 ईयर कोर्स और अ 2 ईयर कोर्स और अ 3 ईयर कोर्स, यार आई थिंक देयर इज सम I request everybody else other than the speaker to mute the mics please. We don't want disturbances. So, yes, please continue. So, if you are you're good, लोग आपके घर आएंगे आपको लेने के लिए, इतना याद रखना। In all these years of my मतलब professional life, मैंने देखा है कि जिसके पास talent हो और वो hard working हो, उसको तो कोई रोक ही नहीं सकता। If you're talented, if you're hard working, आपको मिलेगा ही मिलेगा, एंड नौकरी मिलना ही नहीं, अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी, आप अच्छा भी करोगे। यू गॉट टू बी एट द राइट प्लेस, द राइट टाइम, एवरी टाइम, हर मिनट तैयार। और ये जो 1 साल 2 साल 3 साल आपके हैं, इसको एंजॉय करो। जिंदगी में अभी तक आपने जो किया या जिंदगी में इसके बाद जो करोगे, ये 2-3 साल आपके, जितने भी आप जर्नलिज्म पढ़ रहे हो या जो भी कर रहे हो, उस पर डिपेंड करें। अगर इसमें मेहनत कर लोगे, मेहनत कौन सी, कोई मतलब ऐसा तो नहीं है कि हल तो चलाने नहीं है, बट मेहनत का मतलब है कि आंख और कान खोल के रखनी है यार। जो बेसिक्स हैं, आप पढ़ो, अखबारें पढ़ो, न्यूज चैनल्स देखो, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को एक्सप्लोर करो, न्यूज क्या होती है उसको समझो, और मेंटली अपने आप को तैयार करते रहो कि मैंने जर्नलिस्ट बनना है। ये कल को आपको आई थिंक इंटर्नशिप्स की भी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, वहां पे जाके अगर आप 80-70% अपने आप को तैयार रखोगे ना, आधे 80% ऐसे ट्रेनिंग आते हैं जिनसे हम कुछ काम ही नहीं करवाते, वो आते हैं चले जाते हैं। कोई ऐसे होते हैं जो आते भी नहीं है, और मुझे कोई कहता है यार वो आ नहीं रहा, मैं कहता हूँ कोई बात नहीं, उसको सर्टिफिकेट दे दो यार, फिर क्या होगा, उसकी जिंदगी में ज्यादा जरूरी चीजें और हैं।
कुछ होते हैं जो कहते हैं कि जी हमने ये 30 दिन की इंटर्नशिप में ना जिंदगी और मौत सीखनी है। कुछ स्किल्ड होते हैं, कुछ नहीं स्किल्ड होते, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि उनका इंटेंट दिखता है। एंड इफ यू हैव द राइट एटीट्यूड, राइट अप्रोच, राइट इंटेंट, आपको सब कुछ मिल जाएगा। अपनी तैयारी, जैसे मैंने कहा, आप लोग अभी तो आई एम श्योर यू डूइंग वर्चुअल सेशंस, आप लोग यूनिवर्सिटी शायद नहीं जाते होंगे, बट इमेजिन कीजिए आपके जो पेरेंट्स हैं या आपके भाई बहन हैं या आपके रिलेटिव्स हैं या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जो भी है, वो कितना प्राउड फील करते होंगे आप लोगों पे कि हमारा बच्चा, हमारी बच्ची जर्नलिस्ट बनने की तैयारी करती है, मानव रचना इंस्टीट्यूट में जाती है। सो लिव अप टू देयर एक्सपेक्टेशंस। अगर आप उनको बताओगे कि यार मैंने आज 3 सेशंस मिस कर दिए, दे विल नॉट फील हैप्पी। उन्होंने आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट की होगी, पैसे भी क्रिएट किए होंगे, उनके लिए मेहनत करो। और मैं आपको वही बता रहा हूँ, मैंने जब ये मास कम्युनिकेशन का कोर्स किया था तो मुझे नहीं लगता था कि मैं टीवी में जा सकता हूँ, अखबार में मैं इसलिए बिकॉज चलो मैं यार खुद क्रिकेट खेलता था एंड आई प्लेड फॉर पंजाब और मैंने अंग्रेजी की एमए की हुई थी, चलो मेरी किस्मत अच्छी थी, बट वहां पे जाके भी आई लर्न, इतनी मेहनत की। माय फर्स्ट ईयर ऑफ प्रोफेशनल लाइफ दोस्तों, मैं आउट ऑफ 365 सिर्फ 10 दिन ऑफिस नहीं गया, और मजबूरी नहीं थी, मेरा दिल करता था रोज ऑफिस जाने का, मेरा दिल करता था लिखने का इंडियन क्रिकेट पे, और इंडियन एक्सप्रेस आपको भी पता है ऐसी न्यूज़पेपर थी कि वो यंगस्टर्स को इनकरेज करते थे, और जब मेरी बायलाइन आती थी विक्रांत गुप्ता चंडीगढ़ जो भी डेट है, मुझे इतना अच्छा लगता था एंड मुझ में कॉन्फिडेंस था। आई गॉट द राइट मेंटर्स, मुझे बहुत अच्छे अच्छे मेरे गुरु मेंटर्स मिलते रहे मुझे राइट टाइम पे, और वो मुझे देते गए और मैं मेहनत करता रहा, तो देते गए मैं मेहनत करता रहा, उनका देना वॉज इनफैक्ट मतलब मेरी मेहनत तो बाद में आएगी, उनमें से किसी का सोचना मेरे बारे में, मुझे अपॉर्चुनिटी देनी, दैट वॉज द क्लिंचर। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि हो सकता है आपको कोई एक अच्छा मेंटोर मिल जाए जो आपको देखे, आपके टैलेंट को पहचाने, और उसके बाद आपको अपॉर्चुनिटीज ही अपॉर्चुनिटीज मिल जाए। हो सकता है आपको उस तरह का मेंटोर ना मिले, बट वो फिर आपको अपॉर्चुनिटीज खुद क्रिएट करनी होगी। मैं स्पोर्ट्स जर्नलिज्म और सब कुछ मिक्स कर रहा हूँ, कई चीजें आपको लगे सॉरी लगेंगी कि मैं जर्नलिज्म के बियॉन्ड भी बात कर रहा हूँ, तो आप मुझे बियर मी, बिकॉज मैं एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हूँ। जैसे अभी मिताली जी ने मेरा इंट्रोडक्शन कराया कि मैं 24-25 साल से और बहुत बड़ा नाम है, 5 वर्ल्ड कप किए हैं, इन इन प्लेयरों के साथ काम किया है। घर में तो एक इंसान ही, अभी भी ये टी शर्ट जो पहनी है अपने आप प्रेस की है मैंने, और जीन्स जो है उसको भी मैंने आयरन किया है। ऐसा नहीं है कि कोई मेरा काम करेगा, आप वही आप आम इंसान हो। यहाँ से मैं जब जाऊँगा तो अगर मुझे फ्रूट खरीदना होगा या सब्जी खरीदनी होगी तो खुद ही खरीदनी होगी। सो इट इज इम्पॉर्टेंट टू बी अ गुड ह्यूमन बींग। अगर आप वो चीज करो, आप देखोगे प्रोफेशनली ऑल्सो यू विल इम्प्रूव। कुछ मैं एग्जाम्पल्स आपको देता हूँ, मैं अभी नीचे ना क्वेश्चन देख रहा था, वो उसके लिए थोड़ा सा वेट करते हैं। I would rather want कि अगर आप questions अगर करने भी चाहें तो जैसे आप वीडियो पे कीजिए, तो we'll see if that can work out. Sir, we'll coordinate that. We were just wondering कि ठीक, एक बार आप अपनी बात कह लें, उसके बाद में we'll start. बिल्कुल जी तो मैं ये कह रहा था कि you know it is important, जो जिंदगी में आपको चीजें करनी है वो करो, अपने आप एक अच्छे प्रोफेशनल बन ही जाओगे। जर्नलिज्म में भी आपने देखा होगा यार, बहुत बड़े बड़े नाम हो जाते हैं। व्हेन आई जॉइन टेलीविजन 2003 2 जनवरी आज तक मैं आया, और यू नो आई वाज ओवरऑल मैं आया, हालांकि अंग्रेजी के अखबार से था, इंडियन एक्सप्रेस से, और हिंदी के चैनल में आया था, बट मैं देखता अच्छा ये है दीपक चौरसिया, अच्छा ये है वो, अच्छा वो है, अच्छा मुझे भी लगता था यार वाह यार। और टीवी में मेरा इनिशिएशन बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था, व्हेन आई जॉइंड आते ही मैं साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप चले गया 2 महीने के लिए, और अखबार में 5-6 साल काम करने के बाद ना आप एक इंडिविजुअल सोच से चलते हो। आई वाज अ राइटर, टीवी मुझे समझ नहीं आता था यार, एक टीवी में स्टोरी कैसे होती है, बुलवा जितना मर्जी लो, बट तब बुलवाना इतना नहीं होता था, स्टोरीज करनी होती थी।
मेहनत बहुत करनी पड़ती थी टीवी पे. अखबार में तो आराम से सारा दिन सो के भी रात को यू कैन राइट द स्टोरी. टीवी में यू कांट मिस अ विजुअल. 6 बजे भी सोए उठना पड़ता है. मैं वर्ल्ड कप में इतना परेशान हो गया और इंडिया फाइनल में भी गया, मैंने डिसाइड किया कि मैं छोड़ दूंगा टीवी. मैं आऊंगा, मैं शेखर गुप्ता से माफी मांगूंगा एंड आई विल जॉइन बैक इन एक्सप्रेस. सो व्हेन आई केम बैक, समबडी टोल्ड मी यार गिव योरसेल्फ 6 मंथ्स टीवी में. उस टाइम पे टीवी बहुत मेहनत थी यार. मैंने 6 महीने दिए. 6 महीने में आई गॉट यूज टू द पेस. फिर टीवी पे बार बार देख के आपको लोग मार्केट में पहचानना शुरू हो जाते हैं. फिर आपके पेरेंट्स इतना प्राउड फील करते हैं. हैं जी, घर में आपको लगता है रिश्तेदार भी कहते हैं अरे यार तन्नू टीवी पे देखा सी. एंड देन यू गेट यूज टू इट. वो आपको नशा लगना शुरू हो जाता है. एंड आई कुड नेवर इवन थिंक ऑफ लीविंग टेलीविजन. अभी भी आप देखते हो बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े चेहरे एवरी 3-4 ईयर्स वो बदलते रहते हैं. जब मैं आया था उनमें से बहुत कम ऐसे बड़े चेहरे और बड़े नाम है वो आर स्टिल देयर. कई थे जो ऐसे गए और थक करके गिर गए बिकॉज वो शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए गए. एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन लाइक आज तक, इंडिया टुडे, वो हमें ये सिखाती है कि शॉर्ट टर्म गेन के लिए नहीं जाता है. लंबी इनिंग खेल, लंबी इनिंग खेल. कीप इवॉल्विंग, कीप चेंजिंग. आज मैं आपकी पुरानी फोटो देखता हूँ जवानी की, मुझे शर्म आ जाती है देख के. बुढ़ापे में पिक्चर्स अच्छी आती हैं बिकॉज आप अपने आप को बदलना पड़ता है. आपको आपका दिल करता है फिर आपने बाल भी ऐसे कर देने हैं, दाढ़ी भी रख ली, ये भी कर दिया, बिकॉज इट्स अ विजुअल मीडियम. और मैं देखता हूँ कई बार इन माई ओन टीम या टीवी में मैं देखता हूँ लोग कुछ भी पहन के आ जाते हैं, जिसने शेव किए नहीं किए बाल भी, तो मैं कहता हूँ यार क्या हो गया. अरे सर कुछ करना तो है नहीं ऐसी आ. मैंने कहा नहीं, अगर आज अचानक से गॉड फॉरबिड, मतलब मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, बॉम्ब ब्लास्ट हो जाए और रिपोर्टर ना हो, आप में से किसी को कहे अरे भागो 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 जाओ जाओ जाओ, आप क्या कहोगे? मैं अच्छे कपड़े नहीं पहन के आया हुआ, मैं अच्छा नहीं लग रहा, मैंने दाढ़ी नहीं की, नहाया नहीं आज. बॉम्ब ब्लास्ट तो चलो मैंने एक डिफरेंट वो बता दिया, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है. सो इसीलिए विजुअल मीडियम को भी हमें वी हैव टू रिस्पेक्ट द ऑडियंस. दीपक चौरसिया मेरा दोस्त था. दीपक चौरसिया को आई डोंट नो आप में से कितने लोग जानते हैं. वो रात को एंकरिंग कर रहा था एक बार आज तक पे, चप्पल पहन के. उसको लगा कि चप्पल तो दिखेगी, ऊपर ऊपर से वो दिख जाएगा. ऑडियंस देखती है, करोड़ों लोग देखते हैं, यू आर नॉट रिस्पेक्टिंग देम. तो ये छोटी छोटी चीजें हैं यार, मैंने भी सीखी हैं. और देखो जर्नलिज्म आपको कोई सिखा नहीं सकेगा. आपकी जितनी मर्जी क्लासेस हो जाएं, जितने मर्जी गेस्ट लेक्चर्स हो जाएं, कोई आपको जर्नलिज्म सिखाएगा नहीं. आपको मेंटल मेकअप है, ये मेंटली अपने आप को तैयार करना है. 1 साल 2 साल 3 साल व्हाटएवर टाइम दैट यू हैव, यू जस्ट हैव टू रेडी योरसेल्फ कि मैंने ये बनना है, मैंने ऐसे करना है. आपका एक रोल मॉडल भी होना चाहिए या होनी चाहिए कि मुझे इस तरह बनना है. उसके मैनरिज्म्स भी आप सीखोगे, उसके कपड़े सीखोगे, उसका बोलने का तरीका सीखोगे, ये सब सीखोगे. बट इन योर माइंड यू गॉट टू बी इंट्यूटिव. आप अपने माइंड से सवाल करने सीख. आप जब तक अपने से सवाल नहीं करोगे, सामने वाले से कैसे करोगे? दिस इज हाउ यू विल बिकम अ जर्नलिस्ट. आई डोंट नो आप में से कितने विजुअल करना चाहते हैं, कितना प्रिंट करना चाहते हैं, बट आपको तैयारी दोनों तरफ की करनी है. आज की तारीख में जो अखबारों के जर्नलिस्ट भी हैं, बिकॉज ऑफ द प्रेशर्स, इकोनॉमिक प्रेशर है या जो उनका कॉम्पिटिशन है, वो उनके वहां पे भी उनको विजुअल करना ही पड़ता है. मतलब वो उनके वीडियोस भी उनको करने ही पड़ते हैं, इवन प्रिंट जर्नलिस्ट. तो वो जमाना चले गया जी, इतना मोटा पेट हमने फेंका हुआ है और वो झोला, वो जमाना इज ओवर. बहुत मेहनत है. एंड मेहनत का भी ये होता है कि गधे की तरह मेहनत नहीं. पहले जमाने में ये नोशन वॉज कि यार बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, गधे की तरह सुबह से शाम तक हल जोतने पड़ते हैं. ऐसा नहीं होता. घोड़े की तरह करो, स्मार्ट. घोड़ा भी क्यों, शेर की तरह करो. घोड़ा भी तो सिर्फ भागने के लिए होता ना, शेर की तरह करो. बी स्मार्ट. अपने आप को आप मैनेज करो. मेरे भी बच्चे हैं यार, जैसे मैंने बताया, बड़े वाला इज 17, छोटे वाला इज गोइंग टू बी 14.
घर में वो भी मैं देखता हूँ यार, डिस्ट्रैक्टेड ही रहते हैं, क्रिकेट भी खेलते हैं, पढ़ते भी हैं, और अपना वो प्ले स्टेशन पे भी लगे रहते हैं रात को 1 बजे 2 बजे 3 बजे। और मैं ये सोचता हूँ कि यार हमने तो ये सब नहीं किया, क्योंकि हम लोग डिस्ट्रैक्टेड नहीं थे, तो जिंदगी में एक चीज पकड़ ली और मिल गई। सब कुछ नहीं किया जा सकता, इसीलिए आप भी शायद बच्चों की तरह ही हो, तो इसीलिए आई ऑल्सो वॉन्टेड टू टेल यू कि जब आप ये सब कर रहे हो तो इसमें सब कुछ लगा दो। जिंदगी में अगर आप लोगों ने अभी 1-2 साल मेहनत कर ली, आपको अच्छा ब्रेक मिल गया, उसके बाद आपने उन अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब कर लिया, हो सकता है आज से 5, 10, 15, 20 साल बाद आपकी लाइफ में लग्जरीज हो, आपकी आपका नाम इतना बड़ा हो चुका हो। अब तो ये नाम बड़ा होना ही होना है, दुनिया बदल रही है, आपके फोन पे सब कुछ आ गया है, आप इतने बड़े नाम हो जाओ कि एक दिन आप याद करोगे यार वो इतनी सी मेहनत करनी थी, दैट्स इट। कई होंगे अनफॉर्चुनेटली जो अभी मिस कर जाएंगे और बाद में रिग्रेट करेंगे। तो जब हम लोग छोटे थे, मतलब आपको एग्जांपल दे रहा हूं, आपके जमाने और हमारे जमाने में फर्क क्या है, हमारे जमाने में मतलब बंदा 25-28 साल का भी हो गया तो उसको कहते थे अभी तो हंसने खेलने के दिन है, अभी तो हंसने खेलने के दिन है, तो वो एक अप्रोच थी, अभी तो यार हंसने खेलने के दिन है, मेहनत करेंगे जिंदगी में। अब दोस्तों हो गया उल्टा, अभी ही मेहनत के दिन है, अभी मेहनत कर लोगे तो मेरी उम्र में आके हंसने खेलने की आपके पास बहुत सारा वक्त होगा, आप इतना कुछ अचीव कर चुके होंगे, फिर आराम से हंसोगे खेलोगे, एंड इट इज इन आवर हैंड, आपके अपने इंडिविजुअल हाथ में है, आप क्या करना चाहते हो क्या नहीं करना चाहते हो। आपको एक एग्जांपल देता हूँ, अब एक्चुअली क्या होता है, एग्जांपल्स तो बहुत होते हैं, बिकॉज मैं क्रिकेट इतना मैंने ट्रैवल किया, दुनिया में कोई क्रिकेट ग्राउंड नहीं है इंटरनेशनल जहां पे जाके मैंने मैच ना कवर किया हो, इट इज ऑल बिकॉज ऑफ दिस नौकरी। जब मैं क्रिकेट खेलता था मुझे तो नहीं पता था, हाँ सपना था कि आई विल प्ले फॉर इंडिया, ऑब्वियसली नहीं खेले, इतने अच्छे थे नहीं, राहुल द्रविड़ मेरे से 1 दिन बड़ा है, लक्ष्मण मेरे से 1.5 साल छोटा था, सौरव हमारे से बड़ा था, सचिन तो खैर बचपन से ही उम्र में छोटा था बट वैसे बहुत बड़ा था। लेकिन जब मैंने इतना ट्रैवल किया, मैंने दुनिया बहुत देखी, स्पेशली क्रिकेट टीम जो गोल्डन जनरेशन के साथ मैंने बहुत ट्रैवल किया, सौरव गांगुली जब कप्तान था तब मैंने बहुत ट्रैवल किया, सचिन तेंदुलकर इन सब के साथ, इनको मैंने क्लोजली ऑब्जर्व किया। सौरव में था कि टैलेंट कैसे तराशना है, धोनी का जो पूरा किस्सा वो जो मेरी आंखों के सामने हुआ, धोनी को जब ये वनडे क्रिकेट में लेके आया, उसने बांग्लादेश में कुछ किया नहीं, एंड देन पाकिस्तान सीरीज फर्स्ट गेम कोची में वनडे इंडिया जीत गया, सौरव के रन नहीं थे, सौरव का खराब टाइम चल रहा था, तो शाम को मैं हर रोज शो करता था सौरव गांगुली के साथ, आज तक थे, तो हम कोची में ताज मालाबार होटल है उसके वहां पे बैठे थे बाहर लॉन्स में, मेरा शो खत्म हो गया तो सौरव के साथ बैठते हैं ना थोड़ी देर चाय पीते हैं, दादा कोच चाय की बड़ा बैठ गए, तो बातों बातों में मैंने पूछा, मैं दादा ये धोनी कैसा प्लेयर है, अच्छा है यार बहुत अच्छा है, मैंने कहा बट तो देन दादा सेट की बट ना ये विक्रांत ये 1-2-3 का प्लेयर है, मतलब ये टॉप 3 का ही प्लेयर है, वनडे क्रिकेट की बात हो रही है। मैंने कहा टॉप 3 का प्लेयर है, टॉप 3 तो आपकी टीम में है तेंदुलकर सहवाग और गांगुली, तो ही सेड कि यार कुछ तो करना पड़ेगा। एंड नेक्स्ट मैच वो फेमस मैच था जहां पे सौरव ने अपना 3 नंबर दिया धोनी को और उसने 148 बनाया, ही बिकेम धोनी। उस टाइम पे धोनी को अगर आप देख लेते, आप सोच ही नहीं सकते थे ये लड़का इतना बड़ा प्लेयर बनेगा, ना बैटिंग का तरीका, सिर्फ छक्के मारता था, ना कीपिंग का तरीका, बॉल नहीं रोकी जाती थी, शैबी लुकिंग, बट सौरव ने कुछ तो देखा होगा उसमें, तो ये टैलेंट स्पॉट करना ये बहुत बड़ा आर्ट है कुछ लोगों में। फिर मैंने तेंदुलकर का देखा वर्क एथिक्स, इतना बड़ा प्लेयर यार तेंदुलकर, इतना बड़ा प्लेयर जो नींद में भी जाके रन बना दे, ए उस बंदे ने अपने आप को कैसे कैरी किया, आज भी कोई कंट्रोवर्सी नहीं होती सचिन को, आप अभी भी अगर सचिन को मिलोगे ना ऑटोमेटिकली सचिन सामने आएगा, वो ऐसे रेडिएट करता है एनर्जी, ही इज नॉट अ टॉल मैन बट आप लोग ऑटोमेटिकली ऐसे हो जाते उसके आगे, रिस्पेक्ट उसका बिहेवियर, द वे इज कंडक्टेड हिमसेल्फ, अमेजिंग। तो सचिन के मैं आपको 2-3 बातें बताता हूँ। सचिन तेंदुलकर ना रात को जितनी देर क्रिकेट खेला है
ढाई तीन बजे ऑटोमेटिकली उसकी नींद खुलती है, वो उठता है मैच डेज में, एक ग्लास पानी का पीता है नींद में ही और फिर सो जाता है। तो मैंने एक बार सचिन से ये पूछा, आई सेड कि व्हाट इज दिस। अब देखो वो बंदा क्रिकेटर है बट वो डॉक्टर भी है। वो कहता है कि अगर टेस्ट मैच है सपोज 9:30 बजे स्टार्ट होना है तो हम लोग 8 बजे ग्राउंड पहुंचना है, 8 बजे ग्राउंड पहुंचना है तो सुबह 7 बजे तो उठना ही पड़ेगा 7:45। एंड फॉर दैट टू हैपन बिकॉज आपको एक अच्छी 8-9 घंटे की नींद चाहिए तो मैं 10 बजे सोऊंगा भी सोऊंगा रात को। मैं कहा इसलिए अगर मैं 10 बजे रात को सोता हूँ और सुबह 7 बजे उठता हूँ तो इट्स 8-9 आवर्स। मैं कहा इसे जो हमारी बॉडी होती है जब हम पानी पीते हैं, और स्पोर्ट्समैन को तो पानी ज्यादा चाहिए ना, हाइड्रेशन चाहिए, हमारी बॉडी कैन स्टे हाइड्रेटेड फॉर अबाउट 4 आवर्स। तो जब मैं सुबह उठूंगा तो मैं इतना डिहाइड्रेटेड होऊंगा। मैंने कहा बताओ, वो इसलिए 24 साल खेलते टाइम रात को एक ग्लास पानी पी के बीच में 3 बजे फिर सो। छोटी छोटी चीजें, सुनील गावस्कर जब क्रिकेट खेलते थे तो वो कार में, ट्रेन में, एरोप्लेन में कभी पढ़ते नहीं बिकॉज आंखें खराब हो सकती हैं। आंखें खराब हो गई तो मुझे बॉल नहीं साइट। हर लोग, कपिल देव फॉर सो मेनी इयर्स मैचों में 5-स्टार होटल में होने के बावजूद जमीन पे सोते थे क्योंकि गद्दे पे आपका जो बैक होती है वो खराब हो सकती है। तो आप नीचे फास्ट बॉलर्स आमतौर पर जमीन पे सोते हैं सो दैट उनकी जो बैक है उसमें स्टिफनेस ना हो। एक मैच था इंडिया का 2010 में श्रीलंका कोलंबो, गोल टेस्ट मैच इंडिया हार गया था एंड हम पहुंचे कोलंबो, SSC ग्राउंड है जहां पे बहुत रन बनते, वहां पे मैच था और जुलाई का ही महीना था एंड जुलाई श्रीलंका कैन बी वेरी हॉट वेरी ह्यूमिड, बहुत गंदा वेदर होता। कल टेस्ट मैच है, इंडिया 1-0 डाउन है और आज इंडिया की प्रैक्टिस चल रही है, 9 से 12 प्रैक्टिस है, 12:30 धोनी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, 3 चली गई अपने होटल ताज समुद्रा। इतनी गर्मी आप सो गए, अगले दिन टेस्ट मैच खेलना है, 3 चली गई। मैं अपना काम कर रहा था, मैंने देखा सचिन जो है वो बीच में मैच विकेट के 7 वाली विकेट पे नेट लगा के कपड़े अपने पूरे उसने पैड ये वो हेलमेट वुलमेट पहन के बैट पहन के अकेला ही घूम रहा है, ना खेल रहा है ना कुछ कर रहा है। मुझे समझ नहीं आ रही यार व्हाट इज ही डूइंग, सो आई डिडंट अंडरस्टैंड द मतलब ये कर क्या रहा है। 1.5 घंटा ही वॉज लाइक दैट फ्रॉम अबाउट 12:30 टू अबाउट 2 o'clock। अल्टीमेटली 2 बजे मैंने सचिन को पूछा, मैंने कहा पाजी क्या कर रहे थे आप, मतलब जोन में कुछ मेंटल कुछ कर रहे थे? कहते नहीं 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 सर देखो 12:30 से 2 बजे तक ना एक्सट्रीम गर्मी होती है, टॉप सन होता है। मैंने कहा हाँ, मैं अपनी बॉडी को ना यूज टू करा रहा था एक्सट्रीम गर्मी। मैंने कहा बट ये तो उल्टा नहीं कर रहे हो, आमतौर पर इफ देयर इज अ टेस्ट मैच हैपनिंग टुमारो इतनी गर्मी में तो आपको तो एनर्जी को कंजर्व करके रखना चाहिए, जाओ होटल में जाके सो। कहते नहीं, मैं अपनी बॉडी को उस आग में लेके जा रहा हूं। उस बंदे ने उस मैच में 2 double centuries की। सचिन तेंदुलकर का जो लास्ट डे था उसकी करियर का बॉम्बे, वो जो 2013 वाला टेस्ट मैच अगेंस्ट वेस्ट इंडीज, चांस ही नहीं था कि इंडिया की सेकंड इनिंग में बैटिंग आती, वेस्ट इंडीज इन डिफीट हो रही थी, पर वो आया सुबह। 1 घंटा सचिन ने नेट्स में प्रैक्टिस की और आपको भी पता इतना इमोशनल डे था वो, 1 घंटा नेट में प्रैक्टिस की, मैच शुरू हुआ 2 घंटे में वेस्ट इंडीज टेस्ट मैच हार गया 11 बजे। मैंने फिर नेक्स्ट डे इंटरव्यू किया तो मैंने सचिन से पूछा, मैंने कहा कि यू न्यू कि इतना इमोशनली ड्रेनिंग डे होगा, यू ऑल्सो न्यू कि इंडिया की सेकंड इनिंग बैटिंग आ ही नहीं सकती, वेस्ट इंडीज ने हार नहीं हारना है, तो व्हाई डिड यू प्रैक्टिस फॉर 1 आवर? कहता हाँ बट अगर आ जाती। मैंने कहा अगर आ जाती तो सचिन तेंदुलकर को इतनी मतलब मेहनत की जरूरत है हर रोज 1 घंटा? कहता हाँ। सेड हर रोज मैंने एक चीज सीखने की कोशिश की अपनी लाइफ। सचिन को कहते हैं मास्टर, मास्टर ब्लास्टर कहते थे सचिन को, कई लोग सचिन को पाजी कह के बुलाते थे, कुछ मास्टर कह के भी बुलाते थे, जैसे जो उम्र में बड़े हैं वो मास्टर कह के बुलाते थे। सेड कि मुझे लोग कहते हैं मास्टर बट आई एम अ स्टूडेंट ऑफ द गेम। मैंने बहुत कुछ इन लोगों को देखते, उस जनरेशन को देखते देखते देखा है, उनके वर्क एथिक्स। अब वाली टीम डिफरेंट है, ये विराट और ये वो ये डिफरेंट है। आई मीन आई डोंट ट्रैवल मच,
मैं इनको इतनी अच्छी तरह जानता भी नहीं हूँ जितना उन लोगों को जानता था. अच्छे प्लेयर है, इंडिया नंबर वन भी है, बट आई थिंक वर्ल्ड क्रिकेट भी नीचे आई है. उन लोगों ने जो क्रिकेट खेली थी वो दुनिया यहां थी, अब दुनिया यहां आ गई है, इंडिया ऊपर चला गया, नो डाउट अबाउट दैट. बट उन लोगों से बहुत कुछ वैसे सीखा मैंने. कपिल देव, कपिल पाजी जब हमारे स्टूडियो 7-8 साल आते थे तो पाजी एक ही बात बोलते थे हमेशा, बड़ा सोचो यार, बड़ा सोचो. मुझे समझ नहीं आती थी कि ये बड़ा सोचो क्या होता है यार, व्हाट इज बड़ा सोचो, कोई क्या होता है बड़ा सोचो, मुझे कभी भी नहीं समझ आया. पाजी हर रोज हर बात में यही बोलते थे. उनसे कोई सवाल करो कि पाजी इंडिया की बैटिंग कैसी होनी चाहिए, उसमें बोलेंगे बड़ा सोचो. पाजी मेरी एंकरिंग कैसी लगी, बड़ा सोचो. अब मैं लुक बैक, अब मुझे पता चलता है पाजी क्या बोलते थे और क्यों बोलते थे. इसीलिए मैं आपको अभी कहूंगा बड़ा सोचो. यू मे नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड बट सम टाइम सम डे सम वेयर यूड बी एबल टू रिलेट. तो मैंने आपको ये नहीं सिखाया किसी को, ना ही सिखाना है कि जर्नलिज्म कैसे करनी है या स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट कैसे बने, वो आप सबको पता है. बेसिक्स करो, मेंटली अपने आप को तैयार रखो, सोचते रहो मैंने ये करना है ये करना है ये करना, एक बैकअप रखो. जो वक्त मिले ना, अगर तेंदुलकर भी प्रैक्टिस करने आ रहा है और बाकी भी प्रैक्टिस करने जा रहे थे, अगर उसने 60 मिनट के 60 मिनट यूज किया अपनी बैटिंग के लिए, उनमें से 15 मिनट वो ऐसे भी कहता यार चाय पी लेता हूँ यार छोड़ो ना, शायद उसके इतने रन ना होते, शायद 100-100 की बजाय 80-100 होते. इसीलिए यार मैं आपको बोला जरूर था, मैंने कड़वा जानबूझ के बोला था सो दैट आप में से किसी को हिट करे, पिंच करे. मेरा कोई नहीं यार, मैंने तो खाली स्क्रीन पे बोल रहा हूँ, किसी ने नहीं भी सुनना होगा ना सुनो, बट ये आपके लिए बहुत जरूरी है. हो सकता है मेरे से आप ये ना सीख पाओ कि अच्छा क्या करना है, मेरी कुछ बुरी बातें आप देख लो कि यार इसमें तो ये बुरी बात है, ये ऐसा नहीं बनना, ये भी हो सकता है. बिकॉज यू लर्न एवरी डे, ये चीज आपको ध्यान रखना ही रखता है. तो अगर आप चाहो तो वी कैन हैव थोड़े से सवाल, 5-7 मिनट है अपने पास. Okay, I invite. I'm seeing a lot of questions posted here. So, Tushar Das had texted me one. Tushar, you want to unmute yourself and ask? Or, ma'am, you can ask his question. Okay, I'll do that. I think his question is, what do you think about the Ishans and Prithvi's short selections in the first and second ODI? They are young. Yeah, they are young. देखिए वो गर्म खून है और वो हमारे जैसे तो नहीं है कि अब देख के खेलता हूँ, अब सोच के खेलता हूँ. And they will learn from their mistakes. वो कहते हैं पल में तोला पल में माशा. And Indian youngsters are brave. That's what I'll say. They showed the intent. Pressure नहीं होता इनपे. बट जैसे जैसे ये खेलेंगे, पहले मैच में यहां थे, दूसरे मैच में वो बेवकूफी कर गए, उसको मैं कहता हूँ सोडा बॉटल इफेक्ट. जब आप कोई कोक या पेप्सी खोलते हो तो उसकी आवाज आती है, वो ऊपर उछलता है, देन इट सेटल्स डाउन. तो मैं इसको कहता हूँ सोडा बॉटल इफेक्ट, कि मतलब आप में यू बबलिंग विद एनर्जी एंड देन थर्ड आप आउट हो गए. दे विल लर्न बट दे आर गुड टैलेंटेड यंगस्टर्स. इंडिया के पास अच्छा यंगस्टर्स हैं एटलीस्ट इन वनडे क्रिकेट. आई थिंक अगर ये इनको चैनलाइज अच्छा हमने कर लिया 2-3 साल में, वील बी मतलब हम लोग बहुत आगे चले जाएंगे. द सेकंड क्वेश्चन इज, आई वांट टू परस्यू माय करियर इन स्पोर्ट्स जर्नलिज्म, सो हाउ कैन आई स्टार्ट माय करियर इन दिस फील्ड. दिस इज अ क्वेश्चन फ्रॉम देव शर्मा. देव यार, आपने सारी रात रामायण सुनी और सुबह कह रहे हो सीता कौन था. अभी आई डोंट नो हाउ मेनी इयर्स यू स्टिल लेफ्ट पढ़ने के लिए. आप मानो रचना, आई एम श्योर आपके इंटर्नशिप्स कराएंगे. इट्स जस्ट फर्स्ट ईयर, अभी उसका खत्म हुआ. हां, तो वो आप इंटर्नशिप करो अच्छी जगह. अनफॉर्चुनेटली पेंडेमिक के कारण इंटर्नशिप्स हमारी भी 1.5 साल से हो नहीं रही है, मतलब नोबडी इज अलाउड. और इंटर्नशिप में जाके अपना काम करो, इम्प्रेस करो. मैंने कहा था अखबारें पढ़ो, पढ़ो 3 अखबार हर रोज सुबह, 4 अखबार हर रोज पढ़ो सुबह. उसके बाद इंटरनेट पे रहो, सब कुछ पढ़ो, और दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको रोक लेगी.
That's it. Okay, there's another question from Yogesh. Yogesh, if you want, you can unmute yourself and ask this. He is actually an aspiring cricketer. So he asks, what are the thoughts regarding the 100 tournament, 100 tournament, England? The 100 ball, the 100 ball. 100 ball, okay. And is it a beneficial for cricket or just another version of cricket? Okay, 100 ball. Yeah, look, beneficial to... कैसे होगा मतलब इट्स अ मार्केटिंग गिमिक इट्स अ न्यू वर्जन 100 बॉल खेली जाएंगी 20 ओवर की बजाय 20 ओवर में 120 बॉल होती है सो इंग्लैंड वांटेड समथिंग अपने काउंटीज में दे इन्वेस्टेड अ लॉट ऑफ मनी बट आई डोंट थिंक ये 2020 को इंटरनेशनली डिस्प्लेस कर पाएगा ये हो सकता है कि द 100 अगर ये सक्सेसफुल हो गया अभी तो शुरू होना है आज मतलब कल तो विमेन्स मैच था पता चलेगा जी बड़े बड़े प्लेयर खेलते हैं कि नहीं खेलते हैं आईपीएल इज वन प्रोडक्ट जहां पे दुनिया अपनी क्रिकेट रोक देती है ऑल द प्लेयर्स कम एंड प्ले आईपीएल इसलिए आईपीएल बड़ा है और 2020 एक इंटरनेशनल फॉर्मेट हो गया है 100 बॉल का ये होगा कि इवन इफ ये ज्यादा से ज्यादा क्या होगा कि लोकल टूर्नामेंट्स जो होती हैं लोकल मैचेस हम लोग खेलते हैं 20-20 ओवर के वो कभी आप कह दो चलो यार 100-100 बॉल का खेलते हैं बट आई थिंक उसमें रूल्स इतने चेंज हो रहे हैं It will just remain a marketing gimmick. I don't think this can displace 50-50 or 20-20. He has another question also. But Vikrant, ye debate IPL se pehle bhi hua hoga, the 100 ball abhi jo ho raha hai, whether it is viable or not. No, 2020 ka ye tha ji, jab IPL start hua, to usse ek saal pehle India T20 वर्ल्ड कप भी जीत चुका था सो 2020 फॉर्मेट आईपीएल के साथ नहीं स्टार्ट हुआ था 2020 फॉर्मेट इंग्लैंड में काउंटी क्रिकेट में स्टार्ट हो चुका था एंड वो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन मिल चुकी थी सो 2020 वाज बीइंग प्लेड इंटरनेशनली एज इंटरनेशनल गेम्स और वर्ल्ड कप इंडिया ने जीत लिया अगर इंडिया T20 वर्ल्ड कप ना जीतता पहला परहैप्स थिंग्स कुड हैव बीन डिफरेंट और उसके बाद आईपीएल आ गया तो ये सब चेंज हुआ I can take you a little backwards also. Even ODI, one days jab shuru hue the, people were also worried about ki test cricket khatam ho jayega and you know, that also was there. Exactly. Yeah. But I don't see a new version coming into international cricket. I think jo teen hai, iske beyond 100 ball, I think England, ye ho sakta hai ki ji, jo manav rachna hum har saal tournament khelte hain corporate, wo... सरकार तलवार जी वो सर डिसाइड कर लें कि चलो यार इस बार 100-100 बॉल की खिलाते हैं रादर देन 20 ओवर्स ईच ओके ठीक है सो अनदर इज व्हाट आर योर थॉट्स रिगार्डिंग द परफॉर्मेंसेस ऑफ आई थिंक इट्स रिपीटिंग द प्रीवियस क्वेश्चन बट व्हाट आर योर थॉट्स रिगार्डिंग द परफॉर्मेंसेस ऑफ यंगस्टर्स लाइक ईशान किशन सूर्य कुमार यादव एक्सेट्रा गोइंग टू टफ फॉर हमारे यंगस्टर्स बहुत ही बिंदास हैं जनरेशंस का फर्क है मतलब जनरेशंस का फर्क है हमारी तरह नहीं है तो मेरी जनरेशन दब्बू दब्बू जनरेशन थी अब थोड़ा सा यू नो इट इज ये है दे आर रेडी टू टेक ऑन द वर्ल्ड दे आर कॉन्फिडेंट बट ये कि दे आर नॉट फिनिश्ड प्रोडक्ट्स येट इनको अभी भी आपको फिनिशिंग करनी पड़ेगी इनको पॉलिशिंग करनी पड़ेगी बट इनमें टैलेंट बहुत भरा हुआ है और कॉन्फिडेंस बहुत भरा हुआ है आई थिंक टैलेंट कॉन्फिडेंस को अगर आप तराश दो बहुत बड़े प्लेयर बनेंगे ओके सो अनदर इज आई विल टेक टू मोर दिस इज आई वांट टू आस्क इज द इंडियन क्रिकेट टीम रिप्लेसिंग द लेगेसी ऑफ द ऑस्ट्रेलियन टीम लाइक दे कैन बट इट्स अभी बहुत टाइम है उसमें बहुत टाइम टू टीम्स तो देखिए दिस इज गोइंग टू बी द नॉर्म इन द वर्ल्ड नाउ स्पेशली विद कोरोना वायरस ये तो ऐसा नहीं है कि आपकी हर जगह दो टीमें बन जाएंगी ये वन ऑफ भी हो सकता है ये हालात के हिसाब से आई थिंक अर्पिता वॉज आस्किंग सम क्वेश्चन मैं देख नहीं पाया Arpita, can you come unmute yourself and ask, please? We would encourage students to ask the questions themselves. Yeah. Yes, ma'am. Good afternoon, sir.
Sir, I heard you talking about your journey from newspaper to TV. I myself, I'm doing internships as an editorial intern in various media firms. Sir, my question to you is, how did you prepare your mind, your personality to get that switch from writing medium to TV? It was very difficult, Arpita. I actually मैं मजबूरी में ही एंड इट वाज एन एक्सीडेंट मतलब एक तरह से कि मैं एक्सप्रेस से आज तक में आ गया. आई नेवर वांटेड टू बी, बातों बातों में हो गया. और लाइक आई टोल्ड यू आई डिड नॉट लाइक द स्विच. मेरे लिए बहुत मुश्किल था. जब न्यूज़पेपर में आप ज्यादा टाइम लगा देते हो, आप एक इंडिविजुअल होते हो, यू नो, वेन एवर यू वॉन्ट टू ब्रेक अप, वेन एवर यू वॉन्ट टू गो टू द वेन्यू, इससे बात की उससे बात की. टीवी में मैंने रियलाइज किया यार आप तो उठ के तैयार होने, आपके कैमरा पर्सन को भी होना, फिर आपका जो प्रोड्यूसर है उसका माइंड भी वैसा होना चाहिए. तो ये सारी चीजें थी एंड ये ओवरनाइट नहीं होता है. यू ग्रेजुअली चेंज योरसेल्फ, यू चेंज योर वर्क कल्चर. आई रियलाइज दैट टीवी और विजुअल मीडियम में जो सबसे बड़ा फर्क था एज अ रिपोर्टर, मेहनत. अखबार में अब मैं पीछे देखता हूँ तो इतनी सी मेहनत करनी पड़ती है, टेलीविजन में इतनी करनी पड़ती है. यू आर आउट देयर ऑन द फील्ड, भाग रहे हो, दौड़ रहे हो. And उस टाइम पे when I was with the Indian Express, again we were not competing with news channels, websites के साथ compete नहीं कर रहे थे. अखबार सुबह ही छपना है आप, and मैं I could write on the game. I was given the liberty to write on the game कि जी इसका ये left arm spinner है, इसका ball पढ़ के ऐसे क्यों नहीं हो रहा, क्यों वैसे क्यों नहीं हो रहा. और टीवी में ये शुरू शुरू मुझे लगा मैं नहीं कर सकता, but gradually We changed everything. आज तक ने क्रिकेट को बहुत बड़ा कर दिया. और वो 15 मिनट के शो से दिन में 15 शो जाने शुरू हो गए. एंड देन व्हेन आई स्टार्टेड एंकरिंग, फिर उसमें वो स्कोप बढ़ता रहा, वो क्रिकेट का कीड़ा कि जी आप यू आर आस्किंग क्वेश्चंस ऑफ योर. अब हमारे आज तक पे स्टूडियोज में शोज के लिए जो कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर होते थे, कपिल देव, सौरव गांगुली हैं जी, हरभजन सिंह, तेंदुलकर, गावस्कर भी हैं. आप इमेजिन करो उनके साथ बैठ के जब आप शोज करते हो, तो इससे बड़ी फीलिंग नहीं हो सकती. व्हेन आई लुक बैक, आई काउंट माय सेल्फ वेरी लकी कि जी मुझे ये स्विच मिल गई, राइट टाइम पे मिल गई, बहुत राइट टाइम पे मिल गई. एंड मेरी को पर्सनैलिटी थी नहीं, मैं आपको सच बताऊं, मुझे तो बोलना भी नहीं आता था. अभी भी आप मेरी आवाज सुनोगे तो. बट यह है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम आप आहिस्ता आहिस्ता बॉडी लैंग्वेज सीखते रहते हो, सीखते रहते हो. पर एक चीज जो वो होती है कि कॉन्फिडेंस आता है अपने आप, ये फैक्ट है. मतलब मैं बहुत शाई था, इंट्रोवर्ट था, बट आहिस्ता आहिस्ता वो कॉन्फिडेंस आना शुरू हो जाता है, विच रिफ्लेक्ट्स इन योर वर्क. ओके, सो लेट मी टेक दिस एज द लास्ट क्वेश्चन देन. Kartiki Gautam has asked, what are your thoughts on sports persons who have done a lot for India but today are बीसीसीआई ने पिछले 50 साल से क्रिकेट चलाई बड़ी अच्छी है, वट एवर वी माइट से, 50 नहीं 40 साल से. क्रेडिट टू देम फॉर द वे क्रिकेट को इतना बड़ा बना दिया, लार्जर देन लाइफ. अब विराट, somebody like विराट earns about 120 crores a year. 120 करोड़ एक बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट भी नहीं बनाता है एक साल में. अब अनफॉर्चुनेटली हॉकी, बाकी जो स्पोर्ट्स हैं वो आपस में लड़ते रहे हैं जी, और बस रोते रहे, पीटते रहे. और उसी उन्हीं इवेंट्स में आप देखेंगे ज्यादा स्पोर्ट्स पर्सन बेचारे जो है उनका बाद में कोई ध्यान रखने वाला नहीं होता. सो अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है यार. लेकिन दोस्तों, वी ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड कि हमारे मुल्क में ऐसा नहीं है कि स्पोर्ट्स जो स्पोर्ट्समैन या स्पोर्ट्स वुमेन है उनके साथ ऐसा हो रहा है. पढ़े लिखे लोगों को भी देखो, बेरोजगार है. सो वो तो यार किसी के हाथ में ही नहीं है. मतलब इट्स अनफॉर्चुनेट योर क्वेश्चन पर्टेन्ड टू स्पोर्ट्स पीपल, बट आई थिंक इट इज ऑल्सो रिफ्लेक्शन ऑफ द सोसाइटी दैट वी लिव इन. Thank you so much. In fact, Yogesh asks me to convey to you that he has seen you on the field playing Manav Rishna tournament. So, okay. Thank you so much. So, any of the students, time. Ma'am, if they want to get in touch with me, I'll tell you. Kabhi bhi, koi bhi,
प्लीज फील फ्री, आप मुझे मेरे ट्विटर पे या मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके यू कैन सेंड मी क्वेश्चंस. और बस थोड़ा सा ये बता देना कि मानव रचना से हैं, तो मानव रचना से मेरा वैसे भी इतना लगाव है. ऑनेस्टली आई कैन नेवर से नो टू मानव रचना या द स्टूडेंट्स ऑल्सो. तो कभी भी कुछ भी हो तो आप मुझे सोशल मीडिया पे हमेशा से यू कैन आस्क मी एनीथिंग. थोड़ा बहुत खुलना शुरू हुआ है. इवन एम्प्लॉइज जो है 1.5 साल से ज्यादातर जो जो नॉन टीवी के लोग हैं वो वर्क फ्रॉम होम ही रखा हुआ है. एंड रिपोर्टर्स जो ऑन द फील्ड they are also not allowed into the office. 1.5 साल से वो भी office नहीं आए, उनके लिए एक अलग office बना है. So let the situation, hopefully भगवान करे सब ठीक हो, तो कोई problem नहीं है, internships कराएंगे सब. Thank you so much. It was a great, great session, interesting session. Thank you. I am sure your I won't term it speech, but your speaking to them must have triggered at least, if it has triggered at least one person to Savari, come ma'am, out and do it. Savari कहते हैं अपने सामान की खुद जिम्मेदार हैं. I think these kids they need to understand कि कल को हर किसी की लड़ाई individual है. खुद से खड़े हो जाएंगे, लड़ाई जीत जाएंगे. It's very simple. It's there is no rocket science. There is no rocket science. From people like you who have inspired they will do it.